अगर आप एसएससी सीएचएसएल का पेपर देने वाले हैं सीएचएसएल 2020 और आपकी स्पीड 20 से कम है या फिर अभी आपको टाइपिंग नहीं आती है, तो आपको स्टार्ट कर देना चाहिए टाइपिंग, क्योंकि जब टाइपिंग की डेट्स आ जाएंगी तो फिर काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, उसमें कुछ ही लोग कर सकते हैं। नहीं तो सबसे सेफ ये रहेगा कि आप हल्का फुल्का अभी से प्रैक्टिस चालू कर दें। अगर समय निकाल सकें, 1 घंटा तो निकाल ही सकते हैं। आपको टियर 2 की भी प्रिपरेशन करिए, लेकिन साथ में 1 घंटे निकाल के हल्का फुल्का प्रैक्टिस कर लीजिए, इससे बाद में आसानी होगी काफ़ी। अगर आप जुड़ना चाहते हो, उसके लिए टाइपिंग सीखना चाहते हो, तो कमेंट कर सकते हैं।